بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمؤمنين، والنار للملحدين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب إلهنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين المطهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين الهماة المستضعفين سيما بقية الله في الأرضين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. اللهم أجل لوليك الفرج النصر والعافية، وجعلنا من أعوانه وأنصاره وشيته والتابعين له والمستشهدين بين يديه. قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صلوات الشافعي صاحبان إيمان بزرگان ملت برادران عزیز مجالس میں آنا سامعین کے لیے ایک ریسپانسبلٹی ہے. یہ اٹینڈنس رجسٹر نہیں ہے کہ ہم مجلس میں جائیں ایک اٹینڈنس ڈال کر آ جائیں. سالانہ مجلس ہے، اس لیے ذمہ داری بڑھ جاتی ہے مجلس میں آنے کے بعد. جب تک انسان مجلس میں نہیں آتا کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی، زیادہ ثواب سوال نہیں ہوگا، اس سے زیادہ سوال نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ اس نے سنا ہی نہیں مجلس. اس سے بڑھ کر ذمہ داری پڑھنے والوں کی ہوتی ہے، یعنی ہماری ذمہ داری. مرثیہ خان جو آئے تھے وہ جو نوحہ پڑھیں گے، وہ ان چیزوں میں کئی چیزوں کا لحاظ رکھنا ہے. معمولاً جو لوگ انجام دیتے ہیں موسٹلی اخلاص کے لیے ہوتا ہے، تاکہ امام حسین کے غم میں ہمارا بھی کلام سبتے امام زمان ہو جائے، یعنی امام زمانہ کے ریکارڈ میں ہمارا بھی نام آ جائے کہ ہم بھی ذاکر ہیں. لیکن بعض جذابیت کے لیے پڑھتے ہیں، جذابیت لوگوں کا دل جیتوں، میں لوگوں کو راضی کروں تاکہ لوگ مجھے اور بلائیں اور پڑھائیں. یہ بہت کم ہے، نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی کم ہے، کوئی بات نہیں. یہ ذمہ داری کافی بڑھ جاتی ہے. اب عبداللہ الحسین کے پاس جانا سب سے بڑی چیز ہے، کیونکہ ہم کربلا کے 1400 سال بعد پیدا ہوئے. کل نہیں تھے ہم، آج ہمیں امام کی خدمت کے لیے. کل تک ہمارا وجود نہیں تھا، آج ہم اس دور میں اس مکان سے عبداللہ الحسین سے عہد کرتے ہیں. مجلس وہ عہد، روایت میں ہے کہ جہاں پر عبداللہ الحسین کی مجلس ہوتی ہے وہی عبداللہ کا حرم بن جاتا ہے، وہی مرکز مطہر ہو جاتا ہے. ایک شخص، ایک جوان امام حسین کی زیارت کو جانا چاہ رہا تھا قدیم زمانے میں، یعنی چھٹے امام کے دور کے وقت ہی ہے. وہ جوان امام کی خدمت میں آیا، چھٹے امام کی خدمت میں آیا، امام سے عرض کرنے لگا: فرزند رسول، میں آپ کے جد کی زیارت کو جا رہا ہوں کربلا، کچھ ہدایت فرمائیں. کربلا کا جو مفہوم ہمارے ذہن میں آج
उस ज़माने में ऐसा नहीं था, कर्बला के पास कोई आबादियां नहीं थी, खबरें थी, लोग आते जाते थे। बिलखुसूस अय्याम शहादत वहाँ जाते थे, जैसा इमामों ने तरवीज की, जो लोग हज को नहीं जा सकते, अरफे में नहीं रह सकते, इमामों ने फरमाया कि अरफा कर्बला में करूँ। तो आप ये तसव्वुर मत रखें जिस तरीके से आज गुंबद है, छठे इमाम के ज़माने में था नहीं था, गुंबद नहीं था, एक छोटा सा ढांचा था, इसमें कब्र नुमाया होती थी, नुमाया आज नहीं है, नुमाया आज जरी है, ऊपर अंदर कब्र है, नीचे कब्र है इमाम की, नुमाया नहीं, वो दौर में नुमाया होती थी, लोग जाते थे ज़ियारत इमाम हुसैन के। तो मेरा मकसद ये कि छठवें इमाम से वो जवान गाइडलाइन लेना चाहा कि मैं ज़ियारत को जा रहा हूँ, आप कुछ फरमाएं, नसीहत करें कि मुझे करना क्या, कैसे करना है। इमाम ने उसको फरमाया था कि जब तुम घर से खर्च करो मेरे जद के ज़ियारत का, निकलो ज़ियारत के लिए जाओ, तो सात मरतबा कहो तस्बीहात रब्बा, सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। ये तस्बीहात रब्बा जो मामूलन आप लोगों को याद है, बच्चे बच्चों को याद होना चाहिए, याद होता है क्योंकि नमाज़ों में भी पढ़ा जाता है, तीसरी और चौथी रकात में जो पढ़ा जाता है तस्बीहात रब्बा। उसके बाद इमाम ने फरमाया कि जब तुम कर्बला पहुँचो हरम में, अब अब्दुल्लाह अल-हुसैन में कदम रखो यानी कब्र के सामने जाओ, तो कहो लब्बैक या दाई अल्लाह, यानी ये अल्लाह की तरफ दावत देने वाले लब्बैक। लब्बैक का खुद एक गहरा मफहूम है लब्बैक का, हम इंशाल्लाह तौफीक होगी तो उसको भी बताएंगे। आज हमारी ज़िम्मेदारी क्या है, इमाम हमसे चाहते क्या हैं, लब्बैक कैसे होना चाहिए हमारा, ये इम्पोर्टेंट है। उसके बाद कहो, ये अरबी में है, अलबत्त आप उर्दू में भी कह सकते हो, कोई बात नहीं, अरबी में इनकान लम युजिब कर बदनी इन द इस्तगासतक, कहो ए फरजंद रसूल, लब्बैक या दाई अल्लाह सात मरतबा कहने का, लब्बैक या दाई अल्लाह, घर से निकलो सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, याद रखें, क्योंकि हम लोग ज़ियारतों को जाते रहते हैं, आजकल ज़माना बहुत यानी आसान हो चुका है हमारे लिए, आज यहाँ पर हैं रास्ता बन जाता है, कल मगरिब हम हरम में होते हैं, इतना तेज़ हो गया ज़माना, ये के अंदर बैठ जाकर खाते रहें पीते रहें, अपना वक्त पे काम करते रहें अपने दाम, और सिर्फ टेलीविज़न में इमाम के अखबार हासिल करते रहें, ऐसा तो नहीं है। यानी लोग होंगे दुनिया के अंदर सारे के सारे, तो नजफ़ वो कर्बला नहीं पहुँचेंगे, कूफा नहीं पहुँचेंगे इमाम की खिदमत में, एक ख़ास लोग पहुँचेंगे जिसका ताहुद ताहुद है इमाम के साथ, जिसका अहद है, अहद जो आप लोग करते हो, मामूलन सुबह में दुआ अहद पढ़ते हैं वह आप लोग, दुआ अहद अल्लाहुम्मा इन्नी उजद्दु लहू फी सबीयति यौमी हाज़ा वमा इश्तु मिन अय्यामि अहदन व अबदन व बैयतन लहू फी उनुकी, यानी मैं रोज़ाना तजदीद बैत करता हूँ, अल्लाहुम्मा परवरदिगार उजद्दु लहू, मैं तजदीद बैत करता हूँ फी सबीयति यौमी हाज़ा वमा इश्तु, आज सुबह वमा इश्तु, जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा, जब तक मेरी ज़िंदगी रहेगी, अहदन एक अहद यानी बाकायदा मैं वादा करता हूँ, अहद करता हूँ, प्रॉमिस वादा, पक्का वादा, ऐसा वैसा वादा नहीं, पक्का वादा, अहदन अहदन नॉट नॉट यानी बंद बंदिश, जिस तरीके से अहद करते हैं जवान शादीशुदा, खुद शादी होती है, मौलाना साहब आते हैं निकाह पढ़, उसे कहते हैं सीगे अहद, अब मौलाना साहब आकर उस नामहरम लड़की और नामहरम लड़के के बीच में एक ऐसा फॉर्मूला पढ़ देते हैं अरबिक में, वो लड़का और लड़की हलाल हो जाते हैं एक दूसरे के लिए, मियां बीवी बन जाते हैं, हस्बैंड एंड वाइफ हो जाते हैं, इसे कहते हैं अगद, यानी मैं अपना अगद, अगद यानी बंदिश, बंद
टाइट, जिसे दूसरे माने में एक कपड़े से दूसरे कपड़े से बांध कर खींचा जाए तो नहीं टूटता है, इसे कहते हैं नॉक। ये मैं आपके साथ करता हूँ, मैं हरगिज ये अहद नहीं तोड़ूंगा। अहदन वागदन बैयतन, बैयत करूंगा बगैर चूहों चरा के बैयत करूंगा। कुछ भी हो जाए, मेरी जान पे खतरा आ जाए, मेरे माल पे खतरा आ जाए, ये सब चीज़ पे खतरा आ जाए, मैं आपकी नहजत से हटूंगा नहीं, आपके नक्शे कदम पर आऊंगा। आप जो बोलेंगे, जो डिक्टेट करेंगे आप, वही मैं करूंगा। देखें कितना बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन दुआओं के अंदर हमारे पास, इन दुआओं के अंदर। जब तक इंसान पढ़ता नहीं है, मालूम नहीं होता उसको, समझ में नहीं आता, एक उज़्र उसके सामने होता है, एक्सक्यूज़ होता है उसके सामने कि वो उसने पढ़ा नहीं। कह सकता है मैं कभी पढ़ा नहीं, कभी देखा नहीं, कभी मैंने सुना नहीं, कह सकता है। लेकिन जब मालूम हो जाता है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है, एक्सक्यूज़ ख़त्म हो जाता है उसका। अब वो बहानेबाजी नहीं ला सकता इमाम के सामने। तूने खुद वादा किया था, तूने खुद वादा किया था, बड़े बड़े दावे किए थे तूने। कौन से दावे? अल्लाहुम्मा इन्हाल बैनी व बैनहुल मौत, परवरदिगार अगर मेरे और उन बुजुर्गवार के दरमियान मौत हायल हो जाए, मौत हायल यानी इमाम के जहूर से पहले मौत हायल हो जाए, उस वक्त अल्लज़ी जअलतहु अला इबादिका हतमन मग़ज़िया, जिस मौत को तो तेरे बंदों के ऊपर हतमन, हतमन यानी हतमी, मग़ज़िया यानी क़ज़ा होने वाली, जिसके कोई वो नहीं है, छूट नहीं है, पक्की है मौत, पक्की है। कुल्लु मन अलैहा फ़ान, कुल्लु नफ़्सिन ज़ाइक़तुल मौत। अल्लाहुम्मा इन्हाल बैनी व बैनहुल मौत, अगर मेरे और उन बुजुर्गवार के दरमियान यानी इमाम ज़माना के दरमियान मुझे मौत आ जाए, हायल हो जाए मौत, मैं कब्र में चला जाऊँ, उस वक़्त हम परवरदिगार से कहते हैं फ़ख़रिजनी मिन क़ब्री, खुदाया मुझे भूल ना जाना, मुझे मेरी कब्र से निकालना, फ़ख़रिजनी मुझे कब्र से निकाल दो, मोतज़रन कफ़नी, मेरे कफन को ही इमाम के नुसरत का लिबास बना दे, शायरन सैफी मुझे तलवार के साथ भेज, तलवार के साथ भेज, क्यों? ताकि इमाम की नुसरत कर सकूं। इमाम की नुसरत की हसरत है, लोग हसरत रखते हैं लोग, ना जाने कितनी ऐसी सैकड़ों नस्लें आज ज़मीन के दामन के अंदर पल रही हैं, जो बोसीदा हड्डियां बन चुकी हैं, जो खुदा के इस रिकॉर्ड के अंदर महफूज हैं, खुदा के निगाहों के अंदर हैं, हर चीज़ मिट्टी होने के बावजूद भी उनको कब्र से निकालना अल्लाह का काम है। किस लिए कब्र से निकालने के लिए? जमाल मुबारक इमाम ज़मान देखने के लिए नहीं, खिदमत करने के लिए, खिदमत। वैसे तो जमाल इमाम हम मरते वक्त देख लेते हैं, इमाम हुसैन को देखते हैं, इमाम अली को देखते हैं, है ना, कितनी जगहों पर है। इमाम अली से एक शख्स आकर कहने लगा कि अमीरुल मोमिनीन मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, दिली मोहब्बत है आपसे मुझे। इमाम ने फरमाया अगर तो अपने दावे में सच है, तीन जगह तेरा फ़ायदा होगा। एक, इहतदार के वक्त यानी जब रूह निकलती है हमें देखेगा और मैं तेरी मदद करूँगा। दो, कब्र में सवालात के वक्त मैं तेरे पास आऊँगा। तीन, महशर में मैं तुझे शिफात करूँगा। यानी ये शफात, इमाम इमाम के चेहरे मुबारक इंसान देख रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं देख रहा है, देख रहा है इमाम। तो क्या यही कॉन्सेप्ट हम लेकर दुनिया में दोबारा आएंगे, कब्र से दोबारा निकलेंगे, दोबारा सिर्फ और सिर्फ चेहरा देखने के लिए, सिर्फ और सिर्फ इमाम? इसलिए नहीं है दुआ अहद यानी खिदमत के लिए। क्या है? अहदन व अगदन व बैयतन, मैंने अहद किया आपसे। किस चीज़ का अहद किया है? नुसरत का अहद किया, नुसरत का अहद, नुसरत अहद नाफ बांध दिया है, गीटी डाल दिया है आपके और मेरे दरमियान। किस लिए डाला है? ताकि मैं फरार ना हूँ आपसे। इस तरीके से माँ कभी ऐसा काम करती रहती, घर में कोई नहीं होता है, छोटा बच्चा फरार ना हो जाए, उसे पैर पे एक हिस्सा कपड़े का बांध देती है, बांध कर किसी और जगह अपने नज़दीक बांध देती है, खुद के हाथों से बांध देती है, ताकि बच्चा फरार ना हो जाए, बच्चा।
امام تو نہیں جا سکتے ہم کو چھوڑ کر, امام وعدے کے سچے, ہم لوگ کہیں وعدہ خلافی نہ کر دیں. میں آپ کو, میں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دیتا ہوں. کس لیے؟ نصرت کے لیے. نصرت, نصرت کیسی ہوگی امام کی؟ لشکر کے ذریعے سے. لشکر یعنی اتحاد, اتحاد. جب اتحاد ہوتا ہے کسی کمیونٹی کے اندر, وہ امام کی نصرت کر سکتی ہے. اختلاف, افتراق والی کمیونٹی امام تک نہیں پہنچ سکتی. جس کمیونٹی کے اندر اختلافات ہو جائے, بھائی بھائی کا دشمن ہو جائے, بہن بہن کا چہرہ دیکھنے کے لیے پسند نہ کریں, رشتہ دار ایک دوسرے سے کٹ جائیں, سالوں سال ایک دوسرے کو نہ پوچھیں, موت میں نہ جائیں, شادیوں میں نہ جائیں, ان کے خوشی اور غم میں شریک نہ ہو, یہ رشتے ویک رشتے ہیں یہ, جو امام کو نہیں چاہیے. امام کو مضبوط رشتے چاہیے, مضبوط رشتے, خبر لیتے ہیں ایک دوسرے کی, ایسے رشتے چاہیے امام کو. ایج فرق نہیں کرتا امام کے لیے, ایج فرق نہیں کرتا, چاہے وہ 80 سال کے ہو, چاہے وہ 90 سال کے ہو, چاہے وہ جوان ہو, ایج فرق نہیں. امام کو ایک ایسا لشکر جیسے کربلا کے اندر, ایج لمٹ نہیں تھا کربلا کے اندر, ہر کوئی تھا. امام نے کتنے استغاثے بلند کیے تھے؟ 7 مرتبہ استغاثہ, 7 مرتبہ. پہلا مرتبہ استغاثہ اس وقت بلند کیا تھا امام جس وقت لشکر سعدا یعنی سعادت پر پہنچنے والا لشکر شقاوت کے لشکر سے بھڑ رہا تھا. پہلا استغاثہ تھا امام کا, پہلا استغاثہ جو دشمن اشیاء نے بھی سنا, سعدا یعنی سعادت پر پہنچنے والوں نے بھی سنا. پہلا میرا یہ سبجیکٹ نہیں ہے, اس کو میں پھر کبھی پڑھ سکتا ہوں, لیکن آپ کو میں بتا رہا ہوں صرف کہ دوسرا استغاثہ امام کا جیسے بلند ہوا استغاثہ, حضرت زینب استغاثے کے لیے آگے بڑھ رہی تھی. عورتیں, حضرت زینب کے ساتھ عورتیں استغاثہ, امام نے روک دیا, کہا کہ نہیں تم لوگ نہیں. عورتوں نے جو بچے ہوئے مرد تھے, بچے تھے, ان کو تیار کرنا شروع کیا. اس سے بات ایج لمٹ نہیں, اس کے اندر امام جینڈر نہیں دیکھیں گے, عورت ہے یا مرد ہے. امام کے جو 313 جو ناصر ہیں امام کے نزدیک ترین لوگ جسے امام حکومت چلائیں گے ساری دنیا کے اندر, اس میں 50 عورتیں ہیں, 50 عورتیں. تیسرا استغاثہ, 7 استغاثہ میں ساتوں کے ساتھ, تیسرا استغاثہ اس میں بچے جذبات میں آ گئے, چھوٹے بچے. آخری 2 شہید, ایک امام حسین کی شہادت سے پہلے 2 شہید, ایک عبداللہ ابن حسن امام حسن کے بیٹے جو میدان میں نصرت کے لیے چلے گئے تھے, تلوار کو اٹھایا, 1 سے زیادہ وزن تھی تلوار اور ہائٹ سے زیادہ لمبی تھی تلوار. اگر سوچا کہ اگر اس تلوار کے ساتھ جاؤں گا تو اب عبداللہ میرے امو جان کا سر کاٹ دیا جائے گا, اس لیے چھوڑ دیا, ہاتھ کو تلوار بنا لیا. دوسرا ایک بچہ تھا, چھوٹا سا بچہ تھا, 8 سال کا, 7 سال کا, حضرت عبداللہ ابن حسن 10 سال کے تھے, 8 سال کا, 7 سال کا بچہ تھا, نصرت کے لیے بھاگ رہا تھا, پیچھے سے ایک شخی نے اس چھوٹے سے بچے کے اوپر حملہ کر دیا. ایج لمٹ نہیں ہے, سیم امام زمانہ کے ساتھ ایج لمٹ نہیں. نصرت میچیورٹی, نصرت کی میچیورٹی کبھی بچوں کے اندر پائی جائے گی, بڑوں کے اندر نہیں ہوگی. نصرت کی میچیورٹی آپ دیکھیں, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے بزرگ, کنڈم نہیں کر رہا ہوں میں, بعض جگہوں پر بچے بڑوں سے زیادہ دیندار ہوتے ہیں, چھوٹی لڑکیاں بڑی عورتوں سے زیادہ محجبہ ہوتی ہیں, ان کے اندر بہ نسبت دوسروں کی حیا زیادہ ہوتی ہے. یعنی یہ جینڈر اور ایج لمٹ فرق نہیں کرتا ہمارے پاس. جس کے پاس دینی میچیورٹی پہلے آئے گی وہ صاحب الزمان تک پہنچے گا. توجہ کریں آپ لوگ, ہمارے پاس بالغ ہونا, بلوغ کہتے ہیں, بلوغ, بالغ ہونا, بالغ ہونا روایتوں میں کہ جیسے بچہ بالغ ہو جائے, بچہ یا بچی بالغ ہو جائے شادی کر دو اس کی. بلوغ بھائی, بچی تو 9 سال میں بلوغ ہو جاتی ہے, بالغ ہو جاتی ہے, لڑکا 15 ایئرز میں ہے, یعنی اگر عربی حساب سے دیکھیں 15 ایئرز, اور اگر رومن کیلنڈر سے دیکھیں 14.5 ایئرز, 30 سال میں ایک بار ایک سال گھٹ جاتا ہے نا,
रोमन कैलेंडर और इस्लामिक कैलेंडर में है। तो इस लिहाज से बोलो क्या आप उठाते ही बच्चे की शादी कर देंगे, 9 साल के बच्चे जिसे कुछ नहीं मालूम है शादी कर देंगे भाई इस्लाम ने कहा, या जवान बच्चा जो 15 साल का हो क्या आप शादी कर देंगे ये कहकर के मैं इस्लाम ने कहा, दुनिया थूकेगी। ये कैसा मजहब है, ये तो दाइश वाला मजहब है, लड़की के बालिग होने से पहले दूसरों के सामने बेच दिया जाता है। ये मुनाफिकीन जो कोमले के अंदर रहते हैं, कुर्दिस्तान के अंदर कोमले के अंदर, ये छोटी बच्चियों को उठाकर अपने हेड्स के सामने बेच देते हैं, अपने सरपरस्तों को बेच देते हैं। इस तरीके का मतलब नहीं, बुलूग बुलूग जिस्मी नहीं लिया जाता है यहाँ पर, बुलूग अकली, रुज्ज अकली कहते हैं, मैच्योरिटी, मैच्योरिटी के लिहाज से बालिग होना चाहिए। अइमा अहले बैत में होती थी शादी इसलिए कि वो मैच्योर थे, बचपन से मैच्योर होते हैं, इमामों के घर के बच्चे मैच्योर होते हैं बहुत, यानी 15 साल की उम्र होती है तो शादी का मसला हो जाता है, 15 साल के ऊपर शादी का, जैसा इमामों के घर में, हत्ता इमामों के घर में भी थोड़ा देर से होती थी, ऐसा नहीं कि फौरन उठाकर इमाम अपने बच्चों को शादी कर, टाइम लिमिट होता था हर चीज़ का, मैच्योरिटी होना चाहिए। कभी मैच्योरिटी बच्चे में आ जाती है, 18 साल का बच्चा होता है इतना मैच्योर होता है कि उसे डंडा लेकर ठहरना नहीं पड़ता, माँ बाप को पढ़ना शुरू कर देता, अपना पढ़ता है, मेहनत करता है, मार्क्स अच्छे लेकर आता है, जैसे 23 ऑफ एज हो जाता है वो काफ़ी इतना मैच्योर हो जाता है कि अपना रिस्क कमाना शुरू कर देता है, घर के अंदर उसका पैसा लगना शुरू होता है, मैच्योरिटी। कभी शख्स 40 साल का हो जाता है मैच्योरिटी नहीं आती उसके अंदर, उसके अंदर बचपना रहता है, उसके अंदर तमीज़ नहीं होती, हलाल क्या है हराम क्या है, उसके अंदर सब्र नहीं होता, उसके अंदर यूँ कहा जाए कि खुददारी वो गैरत और जितने भी इस्लाम के पॉजिटिव अरकानात हैं जो भी इंसानी रूह को तकवीत देने वाले हैं उसके अंदर ज़ीरो पाई जाती है, बहुत सारे इस तरीके से ज़माना गुजर जाए बड़े रिटायरमेंट किए जा जाती है, ये उनके पास उतनी मैच्योरिटी नहीं होती। मैच्योरिटी सबसे बड़ी शर्त है इमाम तक पहुंचने, मैच्योरिटी यानी इंसान बबसीरत हो, अक्ल रखता हो, जानकारी रखता हो, मारिफत रखता हो, खुदा की मारिफत रखता हो। खुदा की मारिफत कोई ये नहीं कि आप बड़ी बड़ी किताबें उठाकर लाइब्रेरी में जाकर तहकीक करना शुरू कर दे, अल्लाह की मारिफत क्या है ताकि मैं अल्लाह की तरफ आ जाऊँ, सिंपल है लॉजिक, सिंपल है खुदाई लॉजिक, यानी आप अपने आप को देखो खुदा को पहचान लोगे, अपने आप को, अपने आप को। इमाम अली फरमाते हैं इंसान के अंदर बदन के अंदर एक आलम अकबर पोशीदा है, एक बड़ी यूनिवर्स है पूरी, इंसान के अंदर एक यूनिवर्स है, अगर इस यूनिवर्स को इंसान पहचान ले, खुद अपने आप को पहचान ले, ये जो मैं बात कर रहा हूँ, ये जो मैं देख रहा हूँ, ये जो सुन रहा हूँ। इमाम अली फरमाते हैं नज़ुल बलाग में ताज्जुब है उस इंसान के ऊपर जो गोश्त के टुकड़े से बात करता है, ताज्जुब है मुझे उस शख्स पर जो गोश्त के टुकड़े से बात करता है, चर्बी से देखता है, हड्डी से सूंघता है, हड्डी से सांस लेता है, ये खुद काफ़ी है अल्लाह को समझने के लिए, ये खुद काफ़ी है। आखिर कौन सी कुदरत है दुनिया के अंदर, कौन सी टेक्नोलॉजी है जो आज इंसान को उठाकर ठहराता है, कौन सी टेक्नोलॉजी है, कौन सी टेक्नोलॉजी जो इंसान को जवानी से बुढ़ापे से दोबारा जवानी की तरफ ला दे, कोई टेक्नोलॉजी नहीं, ये कुदरत इलाही, एक निज़ाम बगैर कोई डिस्टर्बेंस के, बगैर कोई प्रेशर के, परवरदिगार कोई प्रेशर में नहीं आता, ये तमाम खसूसियात में परवरदिगार देखें निज़ाम को कितना परफेक्ट आगे की तरफ चला रहा है। ये हाईली मैच्योर्ड लोग अल्लाह के कुदरत को पहचानता है, हम भी नहीं पहचान सकते, हम भी नहीं पहचान सकते। अमीरुल मोमिनीन उन लोगों के लिए भी एक दर्द देते हैं इमाम अली, जो खुदा को पहचानने के तरीके में से एक तरीका ये है कि फ़ज़ल अज़्म, यानी इमाम फरमाते हैं मैंने खुदा को पहचाना, इमाम ने मतलब इमाम फरमाते हैं, ये इमाम तर्जुमा नहीं करते ऑर्डिनरी लोगों की तरफ से, मैंने खुदा को पहचाना हिम्मतों के टूटने की वजह से, हिम्मतों के टूटने की वजह से, और नक्सल हेमम जो हिम्मतें टूट जाती हैं, अजायम ख़त्म हो जाते हैं इंसान के, दिल घबराने लगता है, एकाएक चोट मिलती है उससे कहीं से भी, रूह को चोट मिलती है उस वक्त अल्लाह आ जाता है। ये भी एक शिनाख्त का तरीक़ा है अल्लाह का, अल्लाह चाहता है कि तुम अल्लाह को पहचानो, इसलिए तुम्हारे पर ऐसी मुसीबतें
نازل کرتا ہے اللہ, جسے تمہارا دل گھبرانے لگتا ہے اور تم اللہ کو یاد کرنے لگتے ہو. وہ اور بات ہے کہ انسانی فطرت ہے, انسانی نیچر ہے, جب تک مصیبت ہوتی ہے اللہ کو یاد کرتا ہے, جب مصیبت ختم ہے تو بھول جاتا ہے. ان سقیمت ذل نادمن, جیسے ہی کوئی مشکل آ جاتی ہے, مصیبت آ جاتی ہے, ذل نادمن ذلیل ہو جاتا ہے اللہ کے سامنے, نادم ہو جاتا ہے, نادم یعنی شرمندہ ہو جاتا ہے, خدایا مجھے معاف کر, یہ مصیبت اگر تو ہی ٹال سکتا ہے, انسان کا نیچر ہے. وَإِن سِحَ آمِنَ اللَّهِ حَن, جیسے اسے تھوڑی صحت ملتی ہے, آمین اللہ حَن, دوبارہ مطمئن ہو جاتا ہے کہ میں دوبارہ واپس آ گیا ہوں میدان میں, لاہِ حَن لہو لباب کے پیچھے چلے جاتا ہے. یہ انسان ہے, انسان انسان جب تک اپنے آپ کو اس معیار پر نہیں لائے گا جو امام چاہتے ہیں, اللہ اس سے مدد نہیں لیتا, کیونکہ اللہ کے پاس بہت ہیں لشکر امام کی مدد کرنے کے لیے, بہت ہیں, تین قسم کے لشکر, انواع لشکر امام زمان کے, جس میں چھٹے امام سے ایک شخص آ کر سوال کرنے لگا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے, اگر کہا کہ فسبق الخیرات, یعنی خیرات نیکیوں کی طرف جلدی کرو, سبقت کرو. نیک, کل میں نے کہا تھا تین گروہ, تین قسم کے لوگ ہیں دنیا کے اندر, ایک اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین سورہ واقعہ, اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال, تیسرا درجہ والسابقون السابقون اولئک المقربون, خدا ان کی تعریف کر رہا ہے, السابقون السابقون اولئک المقربون, یہ سب سے زیادہ سبقت کرنے والے, سبقت یعنی ریس میں آگے رہنے والے, فوراً انتظار میں جھپکتے رہے, جیسا جس طریقے سے ایک بھوکا جانور انتظار میں ہوتا ہے, ایسا لگتا ہے کہ شیر بیٹھا ہوا ہے جسے کہ اسے کوئی حاجت نہیں ہے, جیسے اس کا مقصود سامنے آ جاتا ہے شکار, فوراً اٹھ کے جھپٹنا شروع کر دیتا ہے. یعنی اس طریقے سے سبقت کرنا کسی بھی نیکی کو حاصل کرنے میں, سوچنا نہیں چاہیے, سوچنا نہیں چاہیے, اپرچونیٹی, بیسٹ اپرچونیٹی وہ ہے جس میں آپ فائدہ اٹھا سکتے, بیسٹ اپرچونیٹی. سب سے سست انسان وہ ہے جو اپرچونیٹیز کو کھو دے. الفرصت تمر مر الصحاب, ہم علی فرماتے ہیں فرصتیں اپرچونیٹیز مر الصحاب, بادل کی طرح, بادل کی طرح آپ دیکھو گے کئی کلومیٹر دور پر ہے بادل, تھوڑی دیر میں آپ کے سر پر آ جائیں گے, تھوڑی دیر میں گزر جائیں گے. اپرچونیٹیز اس طریقے سے ختم ہوتی, ضائع ہو جاتا ہے انسان کی زندگی, ختم ہو جاتی ہے اپرچونیٹی. فنتحظ فرص الخیر, جو نیک فرصتیں ہیں اس کو غنیمت سمجھو, غنیمت سمجھو, بالخصوص جوان اپنی ایج کو غنیمت سمجھو, کیونکہ بہت سارے لوگ بزرگ ہونے کے بعد پچھتاتے ہیں, یا ہماری عمر پار ہو جاتی 50 ایئرس کے جب ہم پہنچ جاتے ہیں, جب ہم جوانوں کی طرف دیکھتے ہیں حسرت کرتے ہیں, کاش ہم بھی اس کی جگہ ہوتے, شاید ہم وہ فرصتیں اس یوٹیلائز کر لیے ہوتے, پڑھ لیے ہوتے, کام کر لیے ہوتے, کچھ بن گئے ہوتے. یہ بزرگوں کو زیادہ احساس ہوتا ہے جب جوانوں کو دیکھتے ہیں, لیکن وہ اور بات ہے ہم لوگ نہیں کہہ سکتے, یہ باتیں عجوبہ بن جاتی ہیں, تماشا بن جاتا ہے. پروردگار سے مغفرت کرتے ہیں ہم لوگ, مغفرت چاہتے ہیں, کہتے ہیں خدایا زندگی ضائع ہو گئی, اب معاف کر دے میری زندگی. لیکن جوانوں کے لیے یہ ذہن میں بات نہیں آتی, جوان بزرگ کو بزرگ کی نگاہ سے دیکھے گا, یہ نہیں دیکھے گا عبرت کی نگاہ سے, انہوں نے زندگی میں کیا کیا, آج ان کی زندگی کیا, اس نگاہ سے نہیں دیکھتا جوان, دیکھتا ان کی ایج ختم ہو گئی, ختم یہ بھی ہے. لیکن جوان اگر بزرگ کی جگہ پر رہ کر اپنے پاس کو دیکھیں تھوڑی دیر, اپنے آپ کو 60 ایئرس کا سمجھ لیں, 70 ایئرس کا سمجھ لیں, اور ایک جوان کی طرف دیکھیں, آپ اپنی ہی طرف دیکھیں کہ میں ابھی جوان ہوں, 60 ایئرس 70 ایئرس, میں اس وقت 20 کا تھا, 25 کا تھا, نہیں نہیں خطرناک نظر آئے گا, ایک برا خواب. انسان چاہتا ہے کہ اس کی اصلاح ہے. فسبق الخیرات, ایک نیکی کی طرف سبقت کرنا. آ کر صحابی نے پوچھا کہ اس کا مطلب کیا ہے, امام فرماتے ہیں الخیرات ہی الولایہ, خیرات جو پروردگار نے کہا یہ ہماری ولایت ہے, ولایت. تو امام سے سوال کرنے لگا یہ جو ہر جگہ پھیلے ہوئے لوگ, یہ کیسا آپ کے پاس جمع ہوں گے,
जमा कैसे होंगे आपके पास, किस तरीके से आपके पास आएंगे। इमाम फरमाते हैं जब विलायत मजबूत हो जाएगी, अज़्म व इरादे बुलंद हो जाएंगे, ऐनमा तकूनु याती बिकुमुल्लाहु जमीअ, जब तुम आमादा हो जाओगे फिर अल्लाह के इस ऑर्डर में कोई ताखीर नहीं होगी। ऐनमा तकूनु, तुम दुनिया के जिस कोने में भी हो अल्लाह तुम्हें उठाकर जमा कर देगा, जिस कोने में भी हो। अलीगढ़ में हम लोग, कोई ज़रूरी नहीं है कि पूरा प्रोसीजर अडॉप्ट करें, पासपोर्ट ले जाएं, हिजाज की गवर्नमेंट जो भी होगी उस वक्त उसके पास दें, वीज़ा लें, फ्लाइट का टिकट बुक करें, यहाँ से दिल्ली जाएं, दिल्ली से प्लेन सवार हों, फिर 5 घंटे जाएं सऊदी अरब के अंदर, 5-6 घंटे उसके बाद वहाँ पहुँचे, फिर मक्का पहुँचे, जिधर लंबा ड्यूरेशन है। खुदा वादा करता है ऐनमा तकूनु, तुम जहाँ पर भी दोगे यातिबिकुमुल्लाह, अल्लाह तुमको सबको जमीअ, यातिबिकुमुल्लाह जमीअ, तुम सबको जमा कर देगा अल्लाह। ये कैसे जमा करेगा, कहाँ से जमा करेगा, ये खुदाई हिकमतें हैं, ये हम नहीं समझ सकते, हम नहीं समझ सकते कैसे हम जाएंगे। आपको मालूम होना चाहिए इमाम के ज़ुहूर के बाद आज तो डिफरेंसेस बहुत हैं लोगों के अंदर। मसलन हमारे पास सबसे टॉप मोस्ट अथॉरिटी इस वक्त दुनिया की शिया की वली फकीह, टॉप मोस्ट अथॉरिटी, उसके ऊपर कोई नहीं है, उसके ऊपर अगर है तो इमाम ज़मान, इमाम ज़मान के बाद वली फकीह। जिस तरीके से मालिक अशर को अमीरुल मोमिनीन ने अहदनामा देकर भेजा था मिस्र की तरफ, उसमें लिखा था मालिक जाने रहो, लोगों के ऊपर तुम हो, तुम्हारे ऊपर मैं हूँ, मेरे ऊपर मेरा अल्लाह है। यानी सिलसिला एक है, विलायत का सिलसिला, यानी अल्लाह की विलायत, अल्लाह के वली की विलायत, वलीउल्लाह की विलायत, हुज्जत खुदा की विलायत, उसके नीचे गैर मासूम जिसे इमाम मासूम ने विलायत देकर भेजी है उस मुल्क की तरफ, यानी वली फकीह। मालिक अशर मिस्र के वली फकीह थे उस वक्त, इमाम ज़माना के दौर, इमाम अली उस वक्त इमाम ज़माना थे, भेजे लोगों के ऊपर। लेकिन इमाम ज़माना के ज़ुहूर के बाद, आखिरी इमाम के ज़ुहूर के बाद अब क्या है विलायत का सिस्टम, अल्लाह वली खुदा सेकंड पोजीशन अल्लाह के बाद, थर्ड पोजीशन विलायत फकीह, उसके बाद मरजियत का पोजीशन है, मरजियत विलायत फकीह सब है। लेकिन विलायत फकीह की अथॉरिटी, चूँकि विलायत एक हुकूमत की अथॉरिटी है, उसलिए बुलंद होती है, हर फकीह अपना फतवा देता है। लेकिन जब ग्लोबल इशू का मसला आता है तो सारे मराजे वली फकीह की तरफ रिजू करते हैं, सारे मराजे। तो ये इसमें हम लोग उसके बाद मराजे के बाद मुश्तहिदीन, मुश्तहिदीन के बाद और उनसे नीचे वाले होते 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 हम जैसे गरीब तालिबिल हम लोग उलेमा आ जाते हैं, इल्म की फेरिस्त में आ जाते हैं, आलिम की फेरिस्त में, कह रहे हैं बाद में अवामुन्नास। लेकिन इमाम ज़माना के ज़ुहूर के बाद का दौर ऐसा दौर नहीं रहेगा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर के बाद का दौर अवामुन्नास भी आयतुल्लाह उज़्मा होंगे, समझे आप लोग। यानी इल्म इतना सरशार होगा लोगों के अंदर, ये लोग यानी हम लोग सब अपनी जगह पे आयतुल्लाह उज़्मा होंगे, पढ़े लिखे इतना सरशार होगा इल्म इतना। तो ये सब गॉड गिफ्ट में से आएंगे, ये सब अल्लाह की तरफ से होंगे उस दौर के अंदर, उसमें हम कैलकुलेट नहीं कर सकते बैठ जाकर के किस तरीके से हम पहुंचेंगे, कैसे पहुंचेंगे। एक तरीका पहुंचने का हो सकता है तहीयुल अर्ज, तहीयुल अर्ज, तहीयुल अर्ज, इंसान इतना पाक और मुत्तकी है कि वो फौरन इरादा करता है इमाम के पास पहुंच जाता है, तहीयुल अर्ज करता है, करबला पहुंच जाए। इस तरीके बहुत थे हमारे पास, मसलन आयतुल्लाह बहजत, आयतुल्लाह बहुद्दीनी, आयतुल्लाह बहजत, आयतुल्लाह बहलूल, एक मशहद के अंदर इस तरीके की बहुत थे हमारे पास। अगर हिसाब देखा जाए तो आप देखेंगे बहुत से इस तरीके से थे और आज भी हैं, आज भी हैं, उनका काम है तहीयुल अर्ज। ये बास ऐसे हैं जो, ये तो मुशक्कस, बास ना मुशक्कस होते हैं, ना मुशक्कस, औथाद में से होते हैं, औथाद इमाम के वो लोग
जब भी किसी को मुश्किल आती है दुनिया के अंदर, इमाम उनको ऑर्डर देते हैं, जाओ फलां जगह अलीगढ़ में, फलां जगह जाओ, फलां महल्ले में, फलां घर में, फलां शख्स ये मुश्किल में, हमारी तरफ से इसकी मुश्किल हल करो। इसे कहते हैं औताद। वो शख्स आएगा, आपकी मुश्किल को हल करेगा, आपको पता तक नहीं चलेगा वो इमाम का भेजा हुआ, आपको पता तक नहीं चलेगा वो इमाम का। इसे कहते हैं औताद। ऐसे ही बहुत नमूने मरहूम होने के बाद, इंतकाल होने के बाद मालूम होते हैं, जैसा रजब अली खयाल, रजब अली खयाल, रजब अली एक नाम है उनका, रजब अली से खयाल, उनका प्रोफेशन ये दर्जी थे, दर्जी थे, ये इमाम के नौकर थे इस ज़मीन पर, इमाम के नौकर थे इस ज़मीन पर, ये लोगों के, इमाम के ऑर्डर मिलने के बाद लोगों के पास जाकर लोगों के मसाइल हल करते थे। बाज़ ऐसे होते थे कि इमाम खुद उनसे मुलाकात को आते थे, इमाम खुद आते थे, यानी तहयुल अर्ज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती उनको, यानी इतने ज़्यादा ये लोग लॉयल होते थे इमामत के साथ, इमाम खुद उनकी मुलाकात करते, है ना। ये एक होता हम जैसे लोग, पासपोर्ट लो, वीज़ा लो, टिकट लो, फ्लाइट पकड़ो, वहाँ जाओ, बगदाद उतरो या नजफ उतरो, वहाँ से टैक्सी पकड़ो, फिर जाओ होटल, होटल से हरम जाओ, कितना लंबा प्रोसीजर हमको तय करना पड़ता है। लेकिन बाज़ ऐसे नहीं हैं, बाज़ गुस्ल करते हैं, इरादा करते हैं जाने का, गुस्ल करते हैं, अपने मुसल्ले पर ठहरे रहते हैं और वो करबला में रहते हैं, उनकी बीवी रोटी बनाती रहती है उसको खाने के लिए, ये करबला में रहते हैं, रोटी बनकर ख़त्म आती है, वो आ भी जाते हैं और ऐसा लगता है कि खाना अभी गर्म का गर्म है। इसे कहते हैं तहयुल अर्ज़, मालूम तक नहीं, लंबा अरसा करबला में रहकर भी आ जाते हैं। ये ऐसे लोग, एक ऐसे बाज ऐसे कैटेगरीज हैं हमारे पास जिसे जाने की ज़रूरत नहीं है, खुद इमाम मुलाकात के लिए आते हैं। मेयर ज़रूरी नहीं है कि वो नजफ़ में मुलाकात करें, अलीगढ़ में मुलाकात करें, मद्रास में मुलाकात। इमाम सैयद अब्दुल करीम, सैयद आगा सैयद अब्दुल करीम कफ़ाश, आगा सैयद अब्दुल करीम नाम सैयद हैं, अब्दुल करीम मौलाना नहीं है, कफ़ाश, कफ़ाश प्लेटफॉर्म पे बैठकर जूते सीने वाले, कफ़ाश अब्दुल करीम है, कफ़ाश याद रखें ना, अब्दुल करीम है कफ़ाश, हर एवरी थर्सडे इमाम ज़मान रहमतुल्लाह उनके पास आके बैठ जाते हैं। और ऐसा नहीं कि अनआइडेंटिफाइड, एक होता है इमाम आकर मुलाकात करें, हम नहीं पहचानते, हम नहीं पहचानते कि इमाम आकर मुलाकात करें, इमाम खुद फरमाते मैं तुम्हारे दरमियान आता हूँ और तुम्हारे फर्शों पर चलता हूँ, तुम्हारे मजालिस में बैठता हूँ, मजालिस यानी नशस्तें, नशस्त गैदरिंग, जब गैदरिंग होती चाहे ये मजलिस हुसैन हो चाहे कोई और मजलिस हो, अरबी में मजलिस एक कॉमन वर्ड है जिसे कहते हैं गैदरिंग, पब्लिक गैदरिंग, जाना पर चार लोग बैठे हुए कहीं पर, हो सकता है कि इमाम आकर बैठे, इमाम खुद फरमाए मैं आता हूँ तुमसे मिलता हूँ, तुम्हारे से मुसाफिया करता हूँ, तुम्हारे से हाथ मिलाता हूँ, तुम्हारे सलाम का जवाब देता हूँ, मैं तुम्हें सलाम करता हूँ, तुम मेरा जवाब देते हो, तुम मेरे से अपना हाल बयान करते हो, तुम मेरे से कभी गफलत में आ जाते हो, इस तरीके का इमाम की मुलाकातें हर एक के साथ, लेकिन अनआइडेंटिफाइड, इसमें आइडेंटिफिकेशन नहीं है इमाम के, इमाम ज़माना है नहीं है, मिल लिए बाद में देखेंगे तो पता चलेगा, हम कहेंगे हम तो फलां जगह मिले थे आपसे, हम तो इमाम हुसैन के ज़रिए के पास मैंने आपको देखा था, इस तरीके से आएगा रिवायतों में। लेकिन एक मुलाकात है अब्दुल करीम कश्शाफ, इमाम खुद आता है एवरी थर्सडे ठीक 5 बजे, मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ, ठीक 5 बजे मतलब 5 बजे, लेकिन जब भी वो काम पे होते हैं ठीक 5 बजे, इमाम अली का जिस तरीके से रूटीन होता था मिसम तम्मार के बंडी पर जाकर बैठना, खजूर का बेचने वाले थे, बंडी पर रखते थे वहाँ पर, तो वहाँ जाके बैठते थे इमाम रोज डेली या वीकली मंथ जो भी जाकर बैठते थे, वैसे इमाम आकर बैठते थे और ये पहचानते थे कि इमाम, ऐसा नहीं कि नहीं पहचानते, पहचानते थे मेरे इमाम, जूता सीते थे बात करते रहते थे। इमाम का एक मरतबा जूता फटा हुआ था, आपने आपके हाथों से इमाम के पैरों से जूता को निकाला, निकाल कर अपने हाथों से सीकर दोबारा पहनाया, यानी इतनी मारिफत थे इमाम के, इतने नज़दीक थे इमाम से मुलाकात के अंदर।
بغیر ایک لمحہ بھی اگر امام سے جدا ہو جائیں تو مر جائیں. اتنی معرفت امام. اسی لیے امام فرماتے ہیں اے عبد الکریم بتاؤ اگر میں تمہارے پاس ایک ہفتے کے لیے نہ آؤں تو تم کیا ہو, تمہارا کیا حال ہوگا. عبد الکریم کشاف ہاتھ میں ایک جوتا تھا, سوئی تھی, نیچے ڈال دیا, کہا کہ مولا اگر آپ ایک ہفتے کے لیے بھی مجھ سے چھوڑ دیں گے مجھے میرے حال پر, میں مر جاؤں گا, ہلاک ہو جاؤں گا. امام فرماتے ہیں عبد الکریم اسی لیے میں ہر ہفتہ تمہارے پاس ملاقات کے لیے آتا ہوں. ایک ملاقاتیں اس طریقے سے ہیں, ہوتی ملاقاتیں لیکن اس طریقے. لشکر کو کیسے جمع کرے گا اللہ, یہ اللہ کی مصلحت ہے, ہم کو اس کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم ہانسٹ رہیں گے, لائل رہیں گے اپنے مولا و آقا کے ساتھ, اللہ یاتی بکم اللہ جمیعا, تمہیں اس وقت جمع کرے گا اللہ. کوئی ضروری نہیں ہے کہ تمہاری ایج سینئر سٹیزن ہو, 50+ ہو, 40+ ہو, ایسا نہیں ہے. اس زمانے میں تو بچے بھی امام کے لشکر میں جائیں گے, بچے بھی جائیں گے امام کے لشکر. دیکھیں کتنا ایک سسٹمیٹک جو ہر ایک کے ذہن میں نہیں بیٹھ سکتا, ہر ایک کے ذہن. آج دنیا کتنا مذاق اڑاتی ہے امام زمانہ کا, کتنا مذاق اڑاتی ہے. ابھی یہ جو مڈل ایسٹ کے اندر جو حالات چل رہے ہیں, یمن کے اندر جب زیارت عاشورہ پڑھی جاتی ہے امام زمانہ کو پکارا جاتا ہے, فلسطین کے اندر امام زمانہ کو جب پکارا جاتا ہے, دنیا کے جو میڈیا ہیں, جو البتہ اردو وغیرہ میڈیا میرے خیال سے ابھی تک یہ وبا نہیں آئی ہے, لیکن پرشین جو ضد انقلاب کا میڈیا ہے, اینٹی ریولیوشن جو بھگوڑے ہیں, ایران چھوڑ کر بھاگ گئے تھے شاہ کے پیروی کرنے والے, کتنا مذاق اڑاتے ہیں لوگ امام زمانہ کو. امام زمانہ کو انہوں نے فلمز کے ذریعے سے, انہوں نے میمز کے ذریعے سے, ایک سلوار پڑے محمد بابا, معافی چاہتا ہوں, میمز کے ذریعے سے کتنا مذاق اڑا. انقلاب کے بعد سے امام زمانہ کا مذاق اڑانا شروع کر دیا, کیونکہ امام زمانہ کی جو آئیڈیالوجی ہے, کل میں نے جو کہا تھا تقریر میں, آج امام زمانہ کو دو قسم کے لوگ طلب کر رہے ہیں. ایک ہم لوگ جو پہچانتے ہیں کس کی نسل سے ہیں, پردے غائب میں ہیں, آخری حجت ہیں, عدل و انصاف قائم کریں گے, یہ ہم پہچانتے ہیں. لیکن بعض وہ لوگ بھی امام زمانہ کے انتظار میں جو امام کو نہیں پہچانتے, اصلاً معرفت نہیں امام کی. جیسا رجب کی دعا پڑھتے ہوں, یومن ارجوہ لکل خیر, رجب میں پڑھتے ہیں نا ہر نماز کے بعد کئی کئی دعائیں, اس میں سے یہ زیادہ فیمیلیئر ہے لوگوں کے لیے, یومن ارجوہ لکل خیر و آمن و سخط و عند کل شر, اس کے بعد یوم یوتی القلیل بالکثیر, یوم یوتی من سأل, یوم یوتی من لم یسأل و من لم یعرف, خدا کے بارے میں خدایا تو اس کو بھی عطا کرتا ہے, یوم یوتی تو اس کو بھی عطا کرتا ہے, من سأل جو تجھ سے مانگتے ہیں, مسلمان جو جو خدا کے اوپر ایمان و عقیدہ رکھتے ہیں, چاہے مسلمان ہو چاہے نان مسلم ہو, بہت سارے نان مسلم جو خدا پہ عقیدہ رکھتے ہیں, اور بات ہے مشرک کا ٹائٹل اس لیے ملتا ہے کہ انہوں نے شریک قرار دیا ہے. یوم یوتی من سأل, جو لوگ سوال کرتے ہیں ان کو بھی تو دیتا ہے, وہ یوتی من لم یسألہ, ان کو بھی دیتا ہے جو تجھے سوال نہیں کرتے, وہ من لم یعرف, جسے پہچانتے تک نہیں تجھے, ان کو بھی دیتا ہے. تو سب کو امام زمانہ کا بھی کانسیپٹ یہی ہے, امام زمان سب کی طلب ہے پانی کی طرح, پانی دشمن بھی چاہتا ہے, پانی دوست بھی چاہتا ہے, پانی امام کو بھی چاہیے, پانی پیغمبر کو بھی چاہیے, پانی معاویہ کو بھی چاہیے, پانی یزید کو بھی چاہیے, پانی دشمنان اہل بیت کو بھی چاہیے, پانی دوستان, اس طریقے سے پانی کی طرح طلب تو سب کو ہے, جیسے عدالت کی طلب ہے. دنیا کا سب سے بڑا بے عادل ترین ملک امریکہ ہے, جو صرف اپنے آپ کو سنبھالتا ہے, ساری دنیا کو نابود کیا ہے. دنیا میں جتنی نابودیاں ہیں, اقتصادی نابودی, فرہنگی نابودی, دینی نابودیاں جتنی پائی جاتی ہیں, امریکہ کی وجہ سے آج
یہ سب تسلیم کر چکے ایک بات کو, سب تسلیم, لیکن یہ امریکہ اتنا بڑا بے عدل, خود عدالت کا خواہان ہوتا ہے, جسٹس, اس کے پاس کورٹس ہوتے ہیں, بھائی لوگوں کے حق میں ضائع نہیں ہونا چاہیے, لوگوں کو ان کے حقوق ملنا چاہیے, جسٹس ہونا چاہیے. دیکھیں کتنے پریزیڈنٹس کو وہاں پر لا کر کورٹ میں ٹھہرایا جاتا ہے, کتنے بڑے بڑے لوگ کورٹ میں جا کر ٹھہر جاتے ہیں, امپیچمنٹ جسے کہا جاتا ہے, یعنی ہر کوئی جسٹس چاہتا ہے. فرعون بدترین ظالم, وہ بھی اپنے حق میں جسٹس چاہتا ہے اپنے لوگوں کے لیے, فرعونیوں کے لیے. نمرود بدترین ظالم, اپنے لوگوں کے لیے جسٹس چاہتے ہیں. جسٹس سب کی ڈیمانڈ ہے, ایسی ڈیمانڈ ہے جو ختم ہونے والی نہیں ہے, سب کے پاس, سب چاہتے ہیں. امام زمانہ کو سب چاہتے ہیں, یورپینز امام کے انتظار میں, چائنیز امام کے انتظار میں, رشینز امام کے انتظار میں, بلیکس امام کے انتظار میں, وائٹس امام کے انتظار میں, ریڈ پوسٹ امام کے انتظار میں, ریڈ انڈین جسے کہا جاتا ہے, ریڈ سرخ پوسٹ والے لوگ, لال چمڑی والے جو مشہور ہیں, جو امریکہ کے اندر جسے ڈسٹروائے کر دیا گیا, سب امام کے طلبگار ہیں. لیکن من لم یعرف, نہیں پہچانتے امام کو جیسا ہم پہچانتے, وہ لوگ نہیں پہچانتے, لیکن چاہتے ہیں کہ کوئی آئے انہیں اس دلدل سے نجات دے, انہیں اس جہالت سے بچائیں, انہیں اس ظلم سے بچائیں, کوئی عدالت کی طرف لے جائیں, کوئی نہ کوئی ہو. عدالت اس امام کے طلبگار ہے, سب ہیں, لیکن ہم میں اور ان میں زمین آسمان کا فرق ہے. ہم لوگ ہوسٹ ہوں گے, وہ لوگ گیسٹ ہوں گے. کیسے؟ ہم لوگ ہوسٹ ہیں, امام کو پہچانتے ہیں, ہم لوگ ریڈی ہو رہے ہیں, یہاں پر ہمارا بیس, ہمارا کیمپ ریڈی ہونے کا مجالی سے حسینی ہے, مجالی سے حسینی, اور ایک دو نہیں ہے ہمارے پاس, کروڑوں کی تعداد میں, صرف محرم, پہلی محرم سے لے کر 30 ماہ اذا کے ختم ہونے تک, یا آپ جیسا کر لیں 8 ربیع الاول تک, اس میں اگر دیکھا جائے مجالس کا سلسلہ, دنیا کے اندر کروڑوں یونٹس ہیں مجالس کے ہمارے پاس, ایسے ویسے نہیں, پورا کروڑوں, کسی مذہب کے پاس اتنا ایکسپینڈیڈ, یوں کہا جائے کہ گیدرنگ نہیں ہے کسی مذہب کے پاس نہیں. یہ سب کیا ہی ہے؟ یہ سب کیمپ ہے, یہ سب بیس ہے, امام زمانہ کا بیس ہر ملک کے اندر, ہر جگہ کے اندر, صرف یہ بیس لوگوں کے سامنے یا زمینوں کے اوپر نہیں, یہ بیس لوگوں کے دل میں بنے گا. اسی لیے دیکھیں روایت میں جہاں جہاں پر بھی امام حسین کی نشست ہوتی ہے, بیٹھک ہوتی ہے امام حسین, روایت میں جہاں جہاں پر بھی مجلس ہوتی ہے, مجلس امام حسین کا تذکرہ ہوتا ہے, چاہے کوانٹٹی میں کم ہو لوگ چاہے زیادہ ہو, وہاں خود حرم امام حسین ہوتا ہے. اور جس دل کے اندر امام حسین کی محبت ہوتی ہے, وہ دل خود امام حسین کی خبر بن جاتی ہے. کتنے بیسس تربیت پا رہے ہیں آج دنیا کے اندر, نعرے حسینی, نعرے حسینی, نعرے غازی, نعرے حیدری, نعرے حیدری, نعرے سلمان, کتنے بیسس ایک ساتھ تربیت پا رہے ہیں آج دنیا کے اندر. تو سمجھو کہ اتنے بہتر جس وقت دنیا کے اندر تربیت گاہ بنی ہوئی ہے حسینیت کی, تو سوچو کہ امام زمانہ کا مشن کتنا بڑا ہے. آج کے کرامتوں میں سے, خدائی کرامتوں میں سے کرامت یہ ہے کہ آج ہمارے قوم کے بچوں بچوں کو ایک بیسک ہسٹری ائمہ اہل بیت کی آشنائی ہے, کسی مذہب کے اندر نہیں ہے, چیلنج کے ساتھ میں کہہ سکتا ہوں کسی مذہب کے اندر نہیں ہے. عیسائی مذہب کے اندر میں خود دیکھ چکا ہوں, ایکسپیرئنس کر چکا ہوں, ان کو حواریوں کے نام نہیں معلوم, حواری یعنی جو اوسیا ہوتے ہیں عیسیٰ کے, پیغمبر عیسیٰ کے, بہت ساروں کو عیسیٰ کا نام نہیں معلوم, بہت ساروں کو عیسیٰ کا نام نہیں معلوم. بہت سارے ایسے نان مسلمز ہیں, ہندوز ہیں, جس کو ان کے پاس ریلیجیس ہسٹری نہیں معلوم, ریلیجیس ہسٹری نہیں معلوم. ہمارے بچوں سے پوچھیں آپ 1400 سال پرانی ہسٹری, اول امام کون کہے گا؟ امام علی, رسول اللہ کا نام, امام حسن, امام حسین, پورا کہے گا. بیٹا تیرا رجب کو کس کی ولادت؟ فوراً کہے گا امام علی.
बेटा इमाम ने जमाना कब इतने 15 शाबा इससे हटकर करबला की हिस्ट्री यानी सोचो कि कितना एक्टिव बेस है इमाम जमाना का ये जो तरबियत पा रहा है जिसकी बुनियादें छठवें इमाम ने रखी थी किसलिए रखी थी ताकि इमाम की खिदमत हो सके इमाम की खिदमत हो सके इमाम खुद फरमाते हैं छठवें इमाम खुद फरमाते हैं अगर मैं वो दर दौर दर करूंगा यानी बगियतुल्लाहिल आजम का इमाम जमाना का दौर दर करूंगा अगर मैं खुद वहां पर रहा मैं खुद हजरत की खिदमत करूंगा इमाम फरमा कौन है इमाम इमाम जमाना के सकर दादा इमाम हसन अस्करी बाबा इमाम अली नकी दादा इमाम मोहम्मद तकी पर दादा इमाम रिजा सकर दादा अब उसके ऊपर क्या कहते हैं मुझे उर्दू में नहीं आता ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर छठवें इमाम ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर अपनी छठवीं नस्ल के बारे में इर्शाद फरमाते हैं अगर मैं उनको दर करूंगा दर यानी सामने से देखूंगा तो मैं खुद उनकी खिदमत करूंगा नौकर बन जाऊंगा कितनी बड़ी बात है ये टाइटल्स हर एक को नहीं मिलते ये तो इमाम है लेकिन छठवें इमाम ने करबला के नॉन सादात शियों को भी ये दिया है गैर मासूम नॉन सादात होते हैं जो करबला में शहीद हुए इमाम हुसैन के ऊपर जो अपनी जान को कुर्बान कर दिया था आप उठाकर ज़ियारतनामा देखें ज़ियारतनामा नुसरत इसको कहते हैं ज़ियारतनामा आप पढ़ते हो ज़ियारत वारिसा पढ़ते हो शबे जुम्मा ज़ियारत वारिसा उसके बाद एक और ज़ियारत पढ़ते हो ज़ियारत अली अकबर है ना ज़ियारत अली अकबर के बाद और एक ज़ियारत पढ़ते हो ज़ियारत शायर शहदा अहसन ज़ियारत शायर जो परफेक्ट है लोग क्योंकि पढ़ते हैं ये पूरा कानून हिफाजत करते हैं इस चीज़ की उस ज़ियारत के अंदर देखें इमाम फरमाते हैं अस्सलामु अलैकुम या औलिया अल्लाह व अहिब्बाओ या असिया अल्लाह व अविद्दाओ अस्सलामु अलैकुम या अंसार दीनिल्लाह ये अल्लाह के दीन की नुसरत करने वाले आप पर सलाम ये किसके लिए ये नॉन मासूम नॉन सादात जो करबला में इमाम हुसैन पर अपनी जान को कुर्बान करने के लिए आए थे नॉन मासूम अइमा मासूमीन इमाम होते हैं ये ज़ियारत इमाम सादिक की है इमाम सादिक मासूम है या अंसार दीनिल्लाह अस्सलामु अलैकुम या अंसार रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैकुम या अंसार अमीरुल मोमिनीन या अंसार फातिमा ज़हरा या अंसार हसन वाल हुसैन है ना उसके बाद शॉक करने वाली इबारत इमाम दे रहे हैं यहाँ पर इमाम नॉन मासूम को फरमाते हैं बेअबी अंतुम व उम्मी इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान यानी खुद इमाम मासूम मासूम माँ बाप बाप इमाम बाकर इमाम फरमाते मैं मेरे बाबा को और खुद को जो असहाब शहीद हुए वहां पर इमाम हुसैन के लिए उनके ऊपर कुर्बान कर देता हूं क्या ये प्रोटोकॉल के अगेंस्ट नहीं है मामूलन नॉन मासूम मासूम पर कुर्बान होते हैं इमाम फरमाते हैं कि मेरे बाबा यानी इमाम बाकर आप पर कुर्बान कौन असहाबे हुसैन पर कुर्बान इसकी दलील ज़ियारत आश्रम में पढ़ते हो अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्ला व अलल कहें आप लोग व अलल अरवाह लती हल्लत बिफनाए और उन तमाम अरवाहों पर जो आप पर फना हो गए है ना फना फिल हुसैन जब फना फिल हुसैन हो गए तो करबला में हर हुसैनी हुसैन था वहां पर इसीलिए इमाम ने फरमाया कि मेरे माँ बाप पर कुर्बान हो जाए कितना बड़ा मर्तबा है खिदमत का ऐसी खिदमत यानी ये मर्तबा आखिरुज़्ज़मान में किसको मिलेगा वो वाकई ग्रेट होगा वाकई ग्रेट होगा तमन्ना कर सकते हम या लैतनी कुंत माकुम फअफूज माकुम ए अबा अब्दुल्ला उस वक्त नहीं था अब हूं अगर कोई चांस है
मैं चाहता हूं कि आपके साथ हो जाऊं, मुझे भी आप दाखिल कर लें, मुझे भी आप दाखिल। किस में? लश्कर नुसरत में। करबला की जमीन, करबला की जमीन वसीला है। कहां पर? इमाम की नुसरत करने के लिए, उस लश्कर में दाखिल होने के लिए हम दुआ करते हैं कि या लैतनी कुंतु माकुम फाफूज माकुम, कि मैं भी अगर आपके साथ होता तो कामयाब होया था। जो ये तमन्ना करता है, प्रैक्टिस फनाफिल हुसैन होने की, इमाम के बातों पर कम से कम 100% अमल नहीं होगा हमसे, 100% नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत, एक कदम, दो कदम। इमाम की जो फिजिकल बायोग्राफी होती है उसके ऊपर कोई अमल नहीं कर सकता। इमाम के बाल, वो इस्लाम चाहता भी नहीं, अल्लाह उसके बाद में सवाल भी नहीं करेगा। इमाम के बाल, इमाम के कपड़े का तरीका, कपड़ों का तरीका, इमाम के जूते पहनने का तरीका, इमाम की सवारी पर चलने का तरीका, इमाम का चलने का, ये सब आपसे सवाल नहीं होगा। और इसमें आपको फॉलो करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप इमाम के औसाफ में दाखिल हो जाए। औसाफ में दाखिल 100% नहीं, मैं भी नहीं हूँ उसमें, लेकिन एक कदम, स्टेप, एक स्टेप आगे बढ़ा सकते हैं हम। किसकी तरफ? वफा की तरफ। मैंने वफादारी की है आपके साथ, जालिम के खिलाफ आवाज उठाऊंगा। आज मेरे सामने एक जुल्म हो रहा है फलस्तीन में, मैं उसके खिलाफ। व्हाट्सएप के ऊपर 10 मैसेजेस इंसान करता है, खुशी के, गम के, इत्तलाईये, इंफॉर्मेशन, ना जाने क्या क्या फॉरवर्ड करता है, ग्रुप्स ना जाने कितने होते हैं, लेकिन कभी एक फलस्तीन के बारे में नहीं भेजता, फलस्तीन के बारे में नहीं भेजता। तवज्जो करें, ये सब नुसरत में आते हैं, सब रिकॉर्ड होते हैं सब। ये मत समझो कि अल्लाह इन चीज़ों को देखेगा नहीं, ये टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी है, इस्तेफादा करना है। रहबर ने फरमाया था, अभी चंद महीने पहले रहबर ने फरमाया था, इस टेक्नोलॉजी को इस्तेफादा करो। किसके खिलाफ? दुश्मन के खिलाफ इस्तेफादा करो। दुश्मन ने इस टेक्नोलॉजी को बनाया था अपने फेवर के लिए, लेकिन आज देखें कितना इस्लाम इसके जरिए से प्रमोट हो गया। दुश्मन जो हथियार बनाया था इस्लाम के खिलाफ, वही हथियार उसके खिलाफ हो गया। इसकी वजह से, जवानों की वजह से, फॉरेन पोस्ट, न जाने एक पोस्ट फलस्तीन, मज़लूम फलस्तीन का पोस्ट, या कहीं पर भी जुल्म हो रहा है, मणिपुर का जुल्म, या कहीं कश्मीर में जुल्म, कहीं पर भी अगर जुल्म हो, अगर आपने पोस्ट कर दिया, एक हुज्जत आपने तमाम की, आपने यूटिलाइज किया सही तरीके से, आपने बताया दुनिया को, आपने बस। इमाम अली फरमाते नहजुल बलागा, वो शख्स जो जुल्म देखे लेकिन प्रोटेस्ट ना करे। प्रोटेस्ट जुबान के जरिए से, हाथों के जरिए से, दिल के जरिए से, लैसा मिन्नी व लस्तु मिन्ना, ना वो हमसे ना हम उससे, फिर क्या फर्क है? वज़ालिक मय्यतुल अहया, ये मेरी निगाह में जिंदा लाशें हैं, जिंदा लाशें, जिसे एहसास नहीं, मेरे दस्तरखान आबाद रहे, दूसरों की परवाह नहीं, मेरे बीवी बच्चे आबाद रहे, फलस्तीन की परवाह नहीं है। मैं ये नहीं कहता, कल भी कहा था मैंने कि जंग के लिए नहीं जाओ, हम जा भी नहीं सकते, लेकिन उनका तस्करा, उनका जिक्र, उनकी याद, याद फलस्तीन, ये चीज़ें इमाम के नज़दीक करेगी आपको। नमाजों के जरिए से आप इमाम का कॉन्फिडेंस गेन नहीं कर सकते। नमाज के जरिए से, रोजे के जरिए, किसके जरिए से? सोशल एक्टिविटीज के जरिए से, मजलूम की हिमायत के जरिए से, जाहिल को आलिम बनाने के जरिए से, बच्चे का हाथ थाम कर स्कूल ले जाने के जरिए से, मजलूम की हिमायत करवाने के जरिए से, जवानों का यूनाइट होना दीन की खिदमत के जरिए से, ये चीज़ों के जरिए से इमाम का कॉन्फिडेंस गेन होगा। इमाम की निगाह उसी के ऊपर होती है जो इमाम के मंशा के ऊपर चलता है। नमाज पर्सनल वाजिब है, नहीं पढ़ोगे मुश्किलात भी हैं भाई, खबर में मुश्किलात हैं। जब तक पूरा कोटा दुनिया में अदा नहीं होगा नमाजों का, खबर से एक इंच हम फॉरवर्ड नहीं हो सकते। करोड़ों साल पड़े रहेंगे हम खबर के अंदर, लेकिन कौन सी चीज़ें? इमाम की निगाहें हम पर होती हैं, स्कैनिंग,
इन चीजों से, इन चीजों से अपने आप को बदल, बदलने के लिए पूरा कोर्स करने की जरूरत नहीं है, बदलने के लिए इरादा, जैसे इरादा किया सेकेंड स्टेप अब अल्लाह का है, अल्लाह तुम्हें साबित कदम करेगा, है ना। या अल्लाह या रहमान या रहीम या मुग़ल्लिब अल-क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक इन तंसुरुल्लाह यंसुरुकुम व युसब्बित अक़दामकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे यानी कदम आगे बढ़ोगे, इसका नेक्स्ट स्टेप अल्लाह के ऊपर, अल्लाह का काम है आना, अल्लाह का काम है थामना। अगर एक मरतबा हम या अबा सालेह या साहिब ज़मान अदरक नहीं कहेंगे एक मरतबा दिल से, नेक्स्ट स्टेप इमाम पर वाजिब है कि आपके लिए आए, वो और बात है कि आपके आंखों को नहीं दिखेंगे, हमारे आंखों को नहीं दिखता, लेकिन इमाम आएंगे। इमाम ऐसे नहीं कि बैठे हैं उन तक आपकी बात नहीं पहुंचती, असल पहुंचती है बात, इमाम आएंगे, इमाम आते हैं। कूफे वालों ने बुलाया था इमाम, इमाम जानते थे, जहूर होना था इमाम का कूफे में, इमाम हुसैन इमाम वक्त थे, उस दौर के इमाम जमान, उस दौर के बकियतुल्लाह इमाम हुसैन थे, कूफे में जाना था, यानी कूफे में इमाम का जहूर पक्का था, कूफे वालों को मालूम था, डेट ऑफ जहूर जानते थे कूफे वाले, नहीं जानते थे, जानते थे, हम नहीं जानते, हमारे इमाम के जहूर का डेट टाइम प्लेस हम नहीं जानते, कूफे वाले जानते। आठ ज़िलहिज को जब आपने मक्का छोड़ा था, आठ ज़िलहिज, करबला कब पहुंचे, दो मुहर्रम है ना, करबला दो मुहर्रम पहुंचे, करबला में अगर न रोका जाता इमाम कूफे डायरेक्ट जाते, जर्नी इमाम की कूफे की थी, तो कूफे कब तक पहुंचते इमाम, और एक चार दिन इजाफा करने, चार पांच छह सात, सात मुहर्रम को इमाम का कूफे के अंदर दाखिला पक्का था, यानी जहूर इमाम मालूम था लेकिन प्रिपेयर्ड नहीं थे, जिसके नतीजे में जालिम ने घेर लिया इमाम को, घेर कर रास्ता नहीं मोड़ा, इमाम के लाशे को पैमाल भी किया। जो कौम जहूर से लापरवाही करती है उसका इमाम मजलूम हो जाता है। सेकेंड जहूर, दूसरा जहूर इमाम ज़ैनुल आबिदीन का हुआ था कूफे के अंदर, ये जहूर मजलूमियत का जहूर था, ये कैसा जहूर था, हथकड़ी और बेड़ियों के साथ, वो भी कूफे वालों को मालूम था इमाम आ रहे हैं, करबला के अंदर शहीद हो चुके इमाम हुसैन, इमाम वक्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कूफा लाने की तैयारी हो रही है, एक जहूर इमाम का होने वाला दूसरे दिन तीसरे दिन, लेकिन फिर भी प्रिपेयर नहीं हुए लोग, दूर दूर ठहर कर सिर्फ गिरिया करते थे, हाय क्या मुसीबत का वक्त है खानदान पर, इनके भाई कूफे में रहते थे, इनके बाबा कूफे में रहते थे, इनके चचा कूफे में रहते थे, इमाम अली हमारे ऊपर हाकिम थे, आंसुओं को बहाते थे लोग, लेकिन इमाम की नुसरत को नहीं पहुंचे। ईमान से एक बार सोचे आप लोग, अगर कूफे वाले उठ जाते, इमाम को जरूरत थी कि हथकड़ी और बेड़ियों में ले जाए, जितना जहूर में इंसान सुस्ती करेगा उतना इमाम मजलूम तर होता जाएगा। इनकी सुस्तियां बड़ी, दुश्मन में जुर्रत पैदा हुई, ज़ैनब कुबरा को बेमकन व चादर बाजारों के दरमियान से गुजारे। इनकी सुस्ती बड़ी, दुश्मनों में जुर्रत पैदा हो गई, बाजारों के बीच में हुसैन के बेटी पर तमाचे लगाते रहे। इनकी सुस्तियां बड़ी, दुश्मन में जुर्रत पैदा हो गई, अली अकबर के सर को लोगों के सामने खेलते हुए। इनकी जुर्रत की सुस्तियां बड़ी, दुश्मन में जुर्रत पैदा हो गई, शहजादियों को पैदल करबला से शाम तक ले जाते हुए।
सुस्तियां बड़ी, इमाम मजलूम हो गया। सुस्तियां बड़ी, करबला में इमाम तना हो गया। सुस्तियां बड़ी, करबला के अंदर अली अकबर को खो दिया, अली अकबर को खो दिया, अपने साहब को खो दिया, अपने भांजे को खो दिया, अपने कासिम को खो दिया। अल्लाह अल्लाह, एक वक्त वो आया, कभी बाई दाई तरफ देखते थे, कभी बाई तरफ देखते थे, कभी शोदा की तरफ देखते थे, कहते थे अब अब्दुल्ला हुसैन मरी, अब अब्बास तुम कहाँ हो? देखो हुसैन पर तीर लग रहे हैं, हुसैन पर नैजे लग रहे हैं, हुसैन पर भाले लग रहे हैं। पीछे देखते थे औरतें हैं, कहते दानिया है, सैदानियों की ग्यारह मुहर्रम की कदम सोचते थे, हुसैन के लिए करते थे, ऐ जालिमो आ जाओ, हुसैन तन्हा हो चुका है। अल्लाह लानतुल्लाह अला अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। खुदा वंदा इस्लाम और मुस्लिमीन की हिमायत और नुसरत फरमा। परवरदिगारा, जहाँ जहाँ पर भी मोमिनीन ने उनकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। और परवरदिगारा, परचम इस्लाम को रोज बरोज सर बुलंद फरमा, परचम कुफ्र और निफाक को रोज बरोज सरनगुन फरमा, परवरदिगारा इसराइल को नाबूद फरमा, परवरदिगारा फलस्तीन को आज़ाद फरमा, परवरदिगारा इस्तिकबार जहानी को रहबर के दस्त मुबारक से नाबूद फरमा, परवरदिगारा यमन, हिज़्बुल्लाह, इराक, जहाँ जहाँ पर मुजाहिदीन उनके बाजुओं में क़ुव्वत अता फरमा। परवरदिगारा इन अदादारियों के जरिए से हमारी आखिरत में शफात फरमा, हमारी कब्र को मुनव्वर फरमा। परवरदिगारा हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, इमाम ज़मान अरबऊन लहुल फ़िदा के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके आवान व अंसार और उनके शियों में से करार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। मातम।